ये मोबाइल ये मोबाइल हमारे पास आया है, दिल्ली रिटर्न हुआ है, क्योंकि ये मोबाइल किसी पे अंदर नहीं हो रहा था, क्योंकि इसमें फ़ोल्डर तो ख़राब ही है मगर इसके बोर्ड में भी दिक्कत है। तो ये वीवो B21 ऐसे ही है। हाँ जी, तो इस फ़ोन को देखो, हम इसमें ओरिजिनल फ़ोल्डर भी लगाएंगे और इसे कंप्लीट भी करने वाले हैं। तो आप देखिए, आप हमारे फ़ोन में अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, उसके बाद मैं इसे कंप्लीट करने के बाद फिर दिखाऊंगा। और मैं अब चाहता हूँ खुद मेरी दुकान पे आप विजिट करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मेरी वीडियो शेयर करना। यहाँ सब प्रकार के मोबाइल रिपेयर होते हैं। मथुरा भरतपुर गेट, पुलिस चौकी, B के मोबाइल पॉइंट।